अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। मैं आपका दोस्त असलान फ्रॉम टेक केयर चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आपने थंबनेल से देख लिया होगा तो आपने मोबाइल पे एडिटिंग सिखाने वाला हूं। जैसा कि मैंने ये पीछे जो वॉलपेपर लगाया हुआ है, आज मैं आपको ये बनाना सिखाऊंगा कि आप मोबाइल के ऊपर ऐसे वॉलपेपर्स कैसे बना सकते हैं। अपने मोबाइल के कैमरा से पिक्चर्स लेके उनको इतना ब्यूटीफुल कैसे बना सकते हो। तो इसके लिए आपको एक ज़रूरत होगी प्ले स्टोर में जाने की। प्ले स्टोर में आपने ये एक स्नैपसीड के नाम से एप्लीकेशन है गूगल की तरफ से, इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। मेरे पास डाउनलोड है तो मैंने डाउनलोड की है। सिंपली मैं इसको ओपन करता हूँ और आपको सारा तरीका बताता हूँ। तो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें जल्दी से, और चलते हैं वीडियो की तरफ।